एक छोटे कुत्ते जिसका नाम ब्रूनो था, एक बेकरी के बाहर रहता था जो टुकड़ों पर जीवित रहता था। हर शाम एक दयालु बेकर उसे एक बन देता था। एक तूफानी रात बेकर वापस नहीं आया। उसकी दुकान में आग लग गई थी। ब्रूनो बारिश में भागा, मदद आने तक भौंकता रहा। आग बुझ गई और बेकर को बचा लिया गया। उस दिन से ब्रूनो सिर्फ एक आवारा नहीं था, वह परिवार था। हर सुबह वह गर्व से काउंटर के पास बैठता था, ग्राहकों के मुस्कुराते ही अपनी पूंछ हिलाता था। हालांकि वह बोल नहीं सकता था, उसकी आंखों ने प्रेम, वफादारी और उस बंधन की कहानी बताई जिसे शब्दों की आवश्यकता नहीं है।